हेलो दोस्तों, मैं बताता हूँ एक आपको आज की बात। ये ट्रैक्टर खड़े है ना, तो ये देखो, ये आसाम के नंबर है, ये ट्रैक्टर का नंबर और वो ट्रॉली का नंबर। ये वापस ट्रैक्टर का नंबर, ये देखो ट्रैक्टर का नंबर साफ दिखा देता हूँ। ये ट्रैक्टर का नंबर और वो देखो वो ट्रॉली का नंबर। तो यहाँ पे देखो ये सारे ट्रैक्टर खड़े हैं और ये देखना आपको दिखाता हूँ मैं। एक ट्रैक्टर और खड़ा है मेरे सामने, और इसके क्या नंबर आते हैं देखिए, ट्रैक्टर के और ट्रॉली का नंबर देखते हैं। देखिए ये देखो, यहाँ पे ये देखो ट्रैक्टर का नंबर और वो देखो वो ट्रॉली का नंबर। सब अलग अलग नंबर है ना, ट्रॉलियों के नंबर अलग आते हैं यहाँ पे।